फ्रेंड्स, ये है टोरेक्स सिरप जो कि टॉप फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाई गई एक कॉफ सिरप है। इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 12.5 mg, टार्पिन हाइड्रेट 7.5 mg, एमोनियम क्लोराइड 125 mg और सोडियम साइट्रेट 55 mg पाया जाता है। यह सिरप ड्राई यानी सूखी कफ, स्मोकर्स कफ, वूफिंग कफ, कॉर्निक कफ और पोस्ट सर्जिकल कफ के लिए दिया जाता है। बेहतर रिजल्ट के लिए इसे गुनगुने गर्म पानी के साथ लिया जाना चाहिए।